Subscribe to our channel and press the bell icon to get the latest Bollywood news. क्या बात है, सो ब्रिलियंट. यहाँ पर वैसे मैंने तो काफ़ी कुछ सवाल पूछ लिए हैं अबाउट द सॉन्ग, बट देन इफ वी डू हैव एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द मीडिया देन प्लीज यू आर वेलकम. कैन वी हैव अ माइक रोलिंग इन द मीडिया? आई थिंक म्यूजिक डजंट नीड टू बी फ्रॉम वन कंट्री और वन टाइप ऑफ पर्सन और मेल और फीमेल और वाइट और ब्लैक और फ्रॉम एनीवेयर. आई थिंक इफ म्यूजिक स्पीक्स टू योर हार्ट एंड हु यू आर एंड यू कैन क्रिएट समथिंग ब्यूटिफुल, then we can make it in any language. Taposh sir has a talent and he's extremely like blessed in the world of, you know, sound and music and artistry. So I think that I'm the one who feels privileged that he's come here and we've been able to, you know, create this song. The visuals, I mean, hey, we don't know whether people are gonna like it, but the song is amazing and it's made with all heart and a lot of hard work. Yeah, I mean, it's very simple. Look, governments create boundaries and borders. Music has no boundaries and borders. And it's just like I listened to something with Taposh and Daniel Casera and fell in love with it. I never would have discovered it. It was randomly, he sent it to me, and look where we've come with it. So I think that's what it's all about. मेरे को तो स्कूटी ने परेशान करके रखा हुआ इतने सालों से. शादी कर लीजिए ना, शादी का सीजन भी चल रहा है. हाँ जी, मेरे ट्विंस हो गए. आपने आप तब गांव में थे लगता है. हैं, नहीं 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 नहीं, मैं अभी बहुत खुश हूँ. एक ही स्कूटी में चलता हूँ मैं रोज. आई एम वेरी हैप्पी. तो अच्छा, लवली एक्सीडेंट हुआ है हमारा. नहीं नहीं, रोज का नहीं चाहिए. रोज का कॉन्ग्रेचुलेशन. बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है. आप बताइए, जब आपको सबसे पहले बताया गया इस तरह का म्यूजिक करना है, फीचर करना है, तो आप बताइए क्या फीलिंग थी? व्हाट्स योर फीलिंग एंड व्हाट डिड यू से अबाउट? सो व्हेन आई डिडंट हियर द सॉन्ग अंटिल आफ्टर आई हैड सीन टबूश सर्स वर्क. मैंने उनके गाने देखे एंड उनका काम देखा था यूट्यूब पे एंड मुझे बहुत अच्छा लगा. इट्स सो इंस्पायरिंग टू वर्क विद समबडी हु is so creative and so blessed in the art of music and song. So main bahut excited thi and jab maine gana suna, look, I got goosebumps. jab maine gana suna, I was even more excited about it and I think it's come out beautiful. As far as the concept, everything was created by Taposh sir and Sunny Rajani, the director, and Daniel. And they told me all about it, and would you like to look at it? And sir, yeah, lovely accident ke bare mein kuch bataiye zara. It's in fact a lovely accident to me, because this is one of the most loveliest accident that ever happened in my career, because I never thought that I am going to be standing here doing this song in Bollywood. And I again, once again, want to thank Daniel, especially again Sunny, for being so supportive. Again, I want to thank Pritam da. Like, because I am a biggest fan, one of the biggest fan of Pritam da, and I shared on stage in 2011, and our brotherhood and friendship is since 9 years at least. So, and his magical company is Jam 8, where all the gems are there, all the magicians are there. His directions to them will lead a new industry, will create a new industry to Bollywood. So I was inspired to work with all of them. I was inspired to all of work with Sun City, because I have never seen such a dedicated professional team.
I didn't have the opportunity to see a lot of team, but I am sure that this is one of the best production team that I have, that ever exists in the world. So Daniel, Sunny, Pritam Da, Jamate, all the talented composers like Kaushik, Akash, Guddu, Ashwin did the sound, Manoj Da did the whole management, Shlok was the lyrics, Harjot was the co-singer, every single person of Jamate. I'm a big fan of Jamate and Sun City, and thanks Z Music for releasing this song and introducing me to Bollywood is somehow done by Daniel. It's his concept, and now I have a lot of plans with Pritam Da too, but first my launch, I said that it's a blessing for me to have the brother composer from India, the best composer that I have ever seen in my lifetime. Here's Pritam here standing with me. Pritam ji, बहुत सारे गाने हम आपको देखते हैं, even सारी दुनिया आपके गानों की दीवानी होती है. Silence please. इस बार आपके गाने में सनी लियोनी जी हैं, सनी लियोनी फीचर कर रही हैं. गाना मेरा नहीं है, गाना कौशिक आकाश गुड्डू का है. ये जो कंपनी है जैम एड जस्ट अबाउट म्यूजिक, जो जहाँ पे बडिंग आर्टिस्टों को, बडिंग म्यूजिक डायरेक्टर को चांस दिया जाता है, ग्रूम किया जाता है, ऐसा इसमें कौशिक आकाश गुड्डू. अभी तापोस को मैं बहुत दिन से पहचानता हूँ, मेरा भाई जैसा है, बांग्लादेश से है, मेरे साथ बांग्लादेश का कुछ अलग कनेक्शन है, बिकॉज वो मैं उधर से एक्चुअली बिलोंग करता हूँ. तो उस टाइम से बहुत बातें होता रहता था कि उसने बोलता था मुझे गाना करना है, मुझे गाना करना है. एक दिन आया और मुझे बोला मुझे अब भी एक गाना करना है. मैं अभी नया जैमेट का नया स्टूडियो चालू है तो वो लोग उधर है, तो आया तापस, तो बोला अच्छा तू उधर जा. तो ही वेंट देयर एंड इमिडिएटली उधर बैठ के सबके साथ जैम करके इसने कौशिक आकाश गुड्डू और श्लोक के साथ मिलके ये गाना हुआ है, ये गाना बना है. और एक्चुअली ये गाना का जो था गाना, मैं थोड़ा सा पहले हल्का सुना था, मेरे को उतना लगता था ठीक है अच्छा गाना है, बट इसके साथ बैठने के बाद जो गाना का फॉर्म लिया एंड द यू नो द फ्रेज लवली एक्सीडेंट जो इतने अच्छी तरह से आया, बिकॉज ये भी बहुत अच्छा कंपोजर है, बांग्लादेश में रूल कर रहे हैं. तो जैमेट के बच्चों के साथ वो लोग भी बोल रहा था कि तापोस के साथ मिलकर काम करके जो उन लोगों को भी एक्सपीरियंस हुआ, मैं यही चाहता हूँ जो एक्सचेंज ऑफ थॉट, एक्सचेंज ऑफ म्यूजिक म्यूजिक ये जो हुआ है, जो मैं हमेशा चाहता था, जो जैमेट फॉर्म करने का कारण हुआ है, वो तापस जैमेट के साथ काम करके एक सब कुछ एक साथ बैठ गया. और थैंक यू सनी, थैंक यू फॉर फीचरिंग, इट्स एक्चुअली लुकिंग सो लवली. मैन आई नेवर थॉट the song will look so lovely, sound so lovely. I am so glad and I am really and I am very very happy that Jamit is a part of this song which you are starring in, and I am happy that my brother whom I know for so long and I am so fond of, I am really fond of him, matlab apart from music also as a person I am extremely fond of him, that that a concept like Jamit has been a part of his first Hindi now song. Now I call myself as a family member of Jamit. Of course, it's and a, I'm it's very a, much a, proud of that. Like I'm really really happy, and it's a big day for all of us. And all the best to you. I want to add one thing and also request one thing to Pritam Da. Pritam Da belongs to Bangla background, and whole Bangladesh loves Pritam Da like anything. So 2019 shall be Pritam Da's entry. Entry and giving something to Bangladesh. Of course, I request on behalf of Bangladesh to Pritam Da and Sunny's whole team, including Sunny, Daniel, and everyone. I invite all of you to Bangladesh and do something great for Bangladesh. Your production company, your performance will definitely enrich our industry. एक ये सवाल ये है कि इन दिनों नसीरुद्दीन शाह ने कहा है कि विराट कोहली जो है हिंदुस्तान के जो है बुरे व्यवहार करने वाले क्रिकेटर हैं, आप मानते हैं कितना सही है ये? मैं आप तो क्रिकेट देखते हैं तो? ये जो आपने बोले मुझे इसके बारे में कुछ पता ही नहीं, तो मैं कैसे, और मैं उतना क्रिकेट का फ़ैन भी नहीं हूँ, मतलब ऑड मैं थोड़ा सा ज़्यादा फुटबॉल फैन हूँ इस देश में जहाँ में क्रिकेट फीवर है, बट मैं ये इसके बारे में कुछ सुना नहीं. अच्छा. मैं ज़्यादा मैचेस भी नहीं देखता हूँ, तो ये किसके बारे में कमेंट करने का. एक्साइटेड हूँ मैं, अपने शोज पे इतना नाचता था तो मुझे पता था, अभी एक दो बीच में फिल्में भी आई थी, लेकिन मुझे था कि यार एक सिंगल करूँ मैं कोई बढ़िया सा, तो मैंने बोला इससे बढ़िया तो कुछ हो नहीं सकता कि सनी भी हो साथ में, और गाना भी बहुत टिपिकल फिल्मी गाना है और अपने घर का गाना है, मतलब मेरे मामा जैसे रवीना टंडन और करिश्मा कपूर के साथ किया करते थे गाने, तो उस टाइप का है, अपना टकराना एक, और मुझे हुक लाइन भी बहुत अच्छी लगी, लवली एक्सीडेंट है.
और जब फर्स्ट टाइम सुना मैंने कि गाना बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि आप सेटअप कुछ भी बना लो जब तक गाने में उदम नहीं होगा, तो जब गाना सुना तो तपोश जी का ना एकदम वो कमर्शियल वैल्यू होनी चाहिए आवाज़ में, वो इनकी आवाज़ में है। मैंने बोला यार गाना ये बहुत बढ़िया, मैं इस पर बड़ा इन्जॉय करूँगा। सनी लियोनी का नाम जब लिया गया आपके सामने, हाँ, क्या दिल में उनके साथ गाना फीचर करना, क्या फीलिंग थी आपकी? फीलिंग अरे मैं बहुत एक्साइटेड हो गया, क्योंकि सनी इतनी अच्छी परफॉर्मर है और उनके गाने इतने सारे सुपर हिट हुए हैं, तो मुझको था कि अगर गाना अगर करना है तो फिर सनी के साथ करो तो फिर मज़ा बने, ना कि कोई मैं नया कुछ इधर उधर कुछ कर लेता। तो आई थिंक दिस वॉज द बेस्ट चॉइस, और कॉम्बिनेशन का मज़ा है कि सनी का अपना एक अलग सिस्टम है और हमारा एक अलग सिस्टम है, तो वो जो बॉलीवुड और स्टाइल का जो मैच है ना उसका मज़ा है इस गाने, तो वो आपको देखने के लिए मिलेगा, तो वो इसलिए मैं बहुत एक्साइटेड था। कृष्णा जी 90s में गोविंदा जी के भी एल्बम्स आई थी और अपने कुछ गाने किए थे, सिर्फ वो गाने ही थे, वीडियो सॉन्ग थे। आपकी तरफ से कुछ ऐसे गाने जिसमें आप थिरकते हुए नजर आए और आपकी प्रोडक्शन कंपनी की तरफ? नहीं नहीं, मुझे कोई सिंगर बनने का शौक नहीं है, मैं परफॉर्मर बहुत अच्छा हूँ। डांसिंग मत, हाँ वो बहुत सारे एक्टर्स जो होते हैं जब बीच में गैप आ जाता है ना तो फिर वो अपना एक एल्बम निकालते हैं, मैंने बहुत नोटिस किया है कि वो फिर सिंगर बन जाते हैं, मुझे कोई सिंगिंग का शौक नहीं। मेरी फैमिली में सब सिंगर हैं, गोविंदा जी बहुत अच्छा गाते हैं, उन्होंने कई गाने भी गाए हैं, मेरी सिस्टर्स भी सब गाती हैं, बट मुझे सिंगिंग का कोई शौक नहीं। मैं ऐसा कोई प्रोडक्शन हाउस नहीं खोलने वाला कंपनी का, हाँ हो सकता है प्रोड्यूस कर लूँ शो कोई या कोई फिल्म प्रोड्यूस कर लूँ, एक्चुअली ख़त्म कर ली मैंने फिल्म अभी, उसके बारे में मैं अभी ज़्यादा बोलता नहीं क्योंकि आपको फिर बुलाऊँगा। मेरी एक फिल्म आ रही है जिसका नाम है मरने भी दो यारों, कॉमेडी फिल्म है, अभी कश्मीरा ने डायरेक्ट की है वो फिल्म, हाँ तो वो फिल्म कंप्लीट हुई है, तो उसको भी मैं लेकर आपके सामने जल्दी आऊँगा। आई थिंक कपिल के शो पे ही हम लॉन्च करेंगे ये गाना भी, हम अभी तो एक्चुअली यूट्यूब लॉन्च हो गया इसका, लेकिन अभी इसको टीवी लॉन्च हम जल्दी कपिल शर्मा शो पे कर देंगे, अभी वही प्लानिंग चल रही है कि कब आएंगी सनी, क्योंकि मैं भी हूँ शो पे तो मज़ा आएगा। माइंड ब्लोइंग, इतनी बढ़िया और इतना मज़ा किया हम लोगों ने, इतना कपिल को आप लोगों ने डांस करते नहीं देखा ना, इतना मैंने भी अपने लाइफ में नहीं देखा था, इतने साल हम लोगों ने साथ में काम किया, कपिल यार बहुत अच्छा डांसर है और क्या डांस किया है कपिल ने अपनी शादी पे, और इतना मज़ा आया, इतनी प्यारी फैमिली है। मैं आपको सच बताऊँ हम बॉम्बे वाले, मैं फर्स्ट टाइम उनके उस घर पर गया हूँ उस तरफ, क्योंकि मैं सुदेश जी के यहाँ जाता था जब अमृतसर जाता था, कपिल की मम्मी ने, उनकी सिस्टर्स ने और उनके ब्रदर ने इतना प्यार दिया हम लोगों को, मुझको, भारती को, हम मेरी फैमिली गई थी, मेरी सिस्टर गई थी और जितने लोग बॉम्बे से आए थे, इतना ख्याल रखा उन्होंने, इट वाज वंडरफुल। मैं एक्चुअली 3 दिन के लिए गया था, कपिल ने कहा 10th को आओ, तो 10th को जगराता था, जो पिक्चर मैंने डाली थी सोशल मीडिया पे वो बहुत इधर उधर गई थी, 10th को जगराता था, 11th को फिर कोई संगीत था, फिर एक दिन गज़ल नाइट थी, मैं सारे फंक्शंस के लिए रुका, मेरा मन था कि मैं दो दिन, मैंने सोचा 2 दिन रुक के आ जाऊँगा, बट इतना प्यार दिया पूरे परिवार ने और इतना मज़ा आया कपिल के साथ कि हम पूरे चार पाँच दिन रुक कर आए और इतना खिलाया सबने, अभी थोड़ी डाइटिंग कर, शो ऑन एयर हो रहा है, माइंड ब्लोइंग, हम लोग तो बहुत एग्जाम लोग हैं पूरा, मैं अगर ज़्यादा बड़ी बात ना बोलूँ तो पूरा हिंदुस्तान इंतज़ार कर रहा है कि कब ये शो आएगा, फिर से हंसने का मौका मिलेगा, और अभी कोई कॉमेडी शो है भी नहीं ऑन एयर, तो ये जो अगेन कॉम्बिनेशन का मज़ा, कपिल, मैं, भारती, कीकू, तो ये कॉम्बिनेशन जो कॉमेडी सर्कस का था पुराना, वो साथ में आ रहा है, इट्स गोना बी अ लॉट ऑफ फन। हमारा एपिसोड आने वाला है रणवीर के साथ, रणवीर सिंह और रोहित सर के साथ में, और हमने कुछ आज अभी एपिसोड शूट किए हैं, ज़्यादा मैं खुलासा नहीं करूँगा, भाई के साथ तो किया ही है, भाई प्रोड्यूसर है हमारे शो के, तो सलमान भाई के साथ भी बहुत मज़ा आया, देखेंगे आप, मैं बहुत ज़्यादा कुछ ज़्यादा बोलना नहीं चाहता, लेकिन इट्स गोना बी अ फन फील्ड, ब्रिलियंट शो, आप लोगों को बहुत मज़ा आया। और मैं और कपिल के लिए मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, आप मुझे हमेशा पूछते थे उसके बारे में, हम शो राइवल्स भले थे लेकिन मैंने बहुत सालों के बाद कपिल को लाइव देखा बैठ के, वो जो क्वालिटी है कपिल के अंदर वो ऐसे ही नंबर वन पोजिशन पर नहीं है, उसके अंदर वाकई वो क्वालिटी है, वो जो परफॉर्म करता है और वो जो बैठ के इंटरव्यूइंग करता है, परफॉर्म करता है, आई थिंक इट्स वंडरफुल, मुझे बहुत मज़ा आया और आई लर्न, मैं सीखता भी हूँ, कपिल ने मुझे सिखाया भी कि ऐसे कर वैसे कर, हमने कैरेक्टर पे भी वर्क किया है, बहुत चीज़ों पे हम वर्क कर रहे हैं। आपके पास